आप लोगों ने कभी न कभी जलपरी के बारे में तो सुना ही होगा, जिसे मरमेड भी कहा जाता है। इसका आधा शरीर मछली का और आधा शरीर इंसान का होता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार जलपरी लाखों साल पहले पाया जाता था और अभी भी इसे देखे जाने का दावा किया जाता है। अलग अलग पौराणिक कथा अनुसार इसे अलग अलग दर्शाया गया है। वैसे तो मरमेड्स ग्रीक माइथोलॉजी का एक जीव है, लेकिन रामायण काल में भी जलपरियों का उल्लेख किया गया है। रावण की बेटी सरनमच्छा, जिसका आधा शरीर मछली का और आधा शरीर कन्या जैसा था। मान्यता के अनुसार जब हनुमान जी और उसकी वानर सेना राम सेतु का निर्माण कर रहे थे, तब रावण की बेटी सरनमच्छा आकर उस कतार में रखे पत्थर को बिगाड़ देता था और वानर सेना को भी बहुत परेशान करते थे। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और भी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब